YouTube पर केबीसी न्यूज देखने के लिए पहले सब्सक्राइब बटन दबाएं और फिर बेल आइकॉन दबाएं। Facebook पर केबीसी न्यूज को देखने के लिए हमारे Facebook पेज के लाइक बटन को दबाएं। कटिहार के रेलवे क्वार्टरों में रेल प्रशासन द्वारा मरम्मती का कार्य किया जा रहा है, लेकिन इस मरम्मती के कार्य में भारी अनियमितता के आरोप लग रहे हैं। एनएफ रेलवे मजदूर यूनियन द्वारा इस अनियमितता को लेकर जबरदस्त विरोध किया जा रहा है। मजदूर यूनियन के शाखा सचिव उमाशंकर यादव ने बताया कि इस मरम्मती कार्य में ठेकेदार द्वारा अधिकांश ईंट और सीमेंट खराब क्वालिटी की लगाई जा रही है। वहीं मरम्मती के काम में लगने वाली लकड़ी भी बिल्कुल बेकार है। मजदूर यूनियन के शाखा सचिव उमाशंकर यादव का कहना है कि एक तो क्वार्टरों की मरम्मती नहीं होती है और अगर होती भी है तो इसमें इतनी खराब क्वालिटी वाली सामग्री ईंट, बालू और सीमेंट आदि प्रयोग की जाती है, जिसके कारण कभी भी कोई हादसा हो सकता है। ये रोड की स्थिति आपका कहना बिल्कुल सही है। आज मुझे अभिषेक कश्यप जी ने आधे घंटे पहले फ़ोन किया कि ज़रा आइए, मेरे पत्नी के हेड पर लकड़ी गिर गया है। तो मैं आया यहाँ पे घबराए हुए। मैंने पूछा कि क्या हुआ भाई, तो उन्होंने लकड़ी को दिखाने का काम किया कि जो ये मटेरियल यूज हो रही है इतनी घटिया क्वालिटी की, जब अभी ये यूज हो रहा है, सोच लीजिए कि इतना बदतर हालत में है, तो अगर जब ये रिपेयर होके बन के यूज होगा तो इसकी स्थिति क्या होगी। इसी तरह आए दिन देखिए, उधर भी जाके ओटीपाड़ा में हमारे एक संजय गोस्वामी जी हैं, उनके यहाँ भी छत गिर जाने का काम हुआ, जिनकी पत्नी प्रेग्नेंट थी और इस दरमियान मिसकैरेज हो गया और प्रशासन का कोई ध्यान नहीं रहा। इस मरम्मती के संबंध में न्यू कॉलोनी के क्वार्टर नंबर 410 में रहने वाले एक अन्य कर्मचारी अभिषेक कश्यप का कहना है कि पिछले 4 महीने से रेल क्वार्टर की मरम्मती का काम चल रहा है, लेकिन ठेकेदार ना तो सही ढंग से काम कर रहा है और ना ही नियम अनुसार अच्छी क्वालिटी के सामानों का उपयोग कर रहा है। अभिषेक कश्यप का ये भी कहना है कि रेलवे इस मरम्मती के लिए अच्छी खासी राशि देता है, लेकिन इंजीनियरिंग विभाग एवं ठेकेदार की मिलीभगत हमेशा रेल कर्मचारियों की सुरक्षा से खिलवाड़ करती है। फिलहाल मजदूर यूनियन द्वारा इस मरम्मती के कार्य में उच्च स्तरीय जांच की मांग की जा रही है। मुश्किल से 1 महीना आए दिन देखा जाता है कि क्वार्टर में थोड़ी सी आंधी या बारिश होती है तो स्थिति खराब हो जाता है, छत गिरने। उसका ड्यूटी ही घटिया जो क्वालिटी सामान यूज होता है, इसके चलते ये हो रहा है। इसका दोषी कौन है? दोषी प्रशासन होगा, रेल प्रशासन दोषी होगा, और कौन है? किस तरह के मटेरियल का यूज होना चाहिए रेलवे क्वार्टर्स में? एज पर सीए जाके देख लिया जाए किस तरह का मटेरियल यूज होना चाहिए। और इसमें IOW और आपका जितने IOW स्टाफ है, सारे की संलिप्तता है इसमें। अभी कौन से क्वार्टर में ये 410 न्यू कॉलोनी। और कलर की बात करें तो कलर में कैसा वो लोग यूज करते हैं? कलर तो पेंटिंग तो हुआ ही नहीं, बहुत दिन से पेंटिंग नहीं हुआ है हमारे। भी देख रहे हैं कि पूरा सारे ज़्यादा जितना पुराना ईटा वही यूज कर रहा है।